guys and welcome back to my YouTube channel. So we are going to राणपुर क्योंकि वहाँ टेक्सपिन कंपनी में मेरे ब्रदर जो शंभू है उसका इंटरव्यू है. तो लेट्स गो. So here I am waiting for Mr. शंभू and डुविल है जो मेरे को इधर छोड़ गया है. उसके बाद हम शंभू आएगा तो पेट्रोल पूरा के निकल लेंगे. इसमें नहीं जाना है, उसकी गाड़ी में जाना है. व्हाट अ वेदर. तो जब तक वो नहीं आता तब तक ये बाजू की ऑफिस में बैठे. वेलकम मिस्टर निसर्ग दवे. शू करशू हवे मामा के घर जाने वाले. चलो अभी हम आ गए हैं वागड़ गांव में. वागड़ स्टेट हमारे मामा का गांव. बस तो बने भादर नदी के किनारे वागड़ ग्राम पंचायत दिल्ली यही पुकारे. वागड़ गाम ની ગ્રીનરી મામાનું ઘર કેટલે અત્યારે તો દીવો નહીં પણ લાઇટ નથી પડતી એટલે गांव लाइट हो तो सारू. तो अभी हम वागड़ पहुंच गए और अभी हमको रात को खाने के लिए दाल बाटी खानी है. इधर की बहुत प्रख्यात दाल बाटी है. तो अभी हम लेने जा रहे हैं और ये बंदा घर में नहीं जाकर बाहर जा रहा है झाड़ियों को पानी देता हुआ. गुड मॉर्निंग एवरीबॉडी. राइट नाउ इट्स 7 AM इन द मॉर्निंग एंड अभी हम गार्डन में बैठे हैं अपने. यहाँ पीछे क्या है वो पता नहीं है लेकिन जो भी है मौज कर लो. फुल्ली ऑक्सीजन. चलिए अब टेरेस पे चलते हैं, आपको व्यू दिखाते हैं. ओम ह्रीं सूर्याय नमः. ओम ह्रीं सूर्याय नमः. तो अभी प्रोग्राम ऐसा बना है कि पहले हम जाएंगे वागड़ेश्वर महादेव टेम्पल और उसके बाद 10 बजे शंभू का इंटरव्यू है. तो हम उसके बाद जाएंगे राणपुर. लेकिन अभी क्या है थोड़ा नहाने का बहाने का संध्या वंध्या करने का बाकी है. उसके बाद चलेंगे महादेव जी के टेम्पल. वेलकम टू वागड़ेश्वर महादेव. हमने वागड़ेश्वर महादेव का दर्शन कर लिया है और अभी हम पहले घर जाके फटाफट 10 बजे इंटरव्यू है तो थोड़ी देर हो गई है. 9:15 हो चुके हैं और आधे घंटे में वहाँ पहुँचना है. तो चलिए मिलते हैं वागड़ेश्वर महादेव. तो फाइनली टेक्सपिन पे आ गए और शंभू दादा अंदर इंटरव्यू देने गए. अगर जूम करके दिखाऊँ तो ये रहे मिस्टर शंभू का इंटरव्यू. पता नहीं कितनी देर चलेगा, तब तक हम चलते हैं राणपुर सिटी में अंदर. कुछ नाश्ता वास्ता हो तो करते हैं. अभी दोपहर के 11 बज गए और अभी तक शंभू दादा का इंटरव्यू ख़त्म नहीं हुआ है और अब हम भी थोड़े बोर हो गए और ये अभी ट्रेन आ गई है बीच में. फाटक क्लोज. कितनी दूर खड़े हैं.
मुझे लगा 1 घंटे में इंटरव्यू तो ख़त्म हो जाएगा, लेकिन अभी भी ख़त्म नहीं हुआ. नाउ आई एम गेटिंग बोर्ड एंड अभी मैं, यू आर ऑल्सो गेटिंग बोर्ड, देन लुक एट हियर, दैट्स नथिंग.